गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सूर्यास आशु में। आज मैं आप लोगों के सामने फिर से लेकर आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग वीडियो, जिसमें मैं आप लोगों के सामने करके दिखाने वाला हूँ अनबॉक्सिंग ऑफ अ ब्लूटूथ स्पीकर। जी हाँ दोस्तों, एज पर क्यूट डिमांड ऑफ मिस्टर असम प्रभास। जी हाँ दोस्तों, सही सुना आपने, मेरे एक फैन ने डिमांड किया है ब्लूटूथ स्पीकर की अनबॉक्सिंग करके दिखाए। सो गाइस, वीडियो के एंड तक जरूर बने रहिए और वीडियो को जितना हो सके लाइक, शेयर, कमेंट एंड सब्सक्राइब करना ना भूले एंड प्रेस द बेल आइकन फॉर मोर इंटरेस्टिंग वीडियो। कमेंट करके जरूर बताएं कि ये गैजेट्स आप लोगों को कैसा लगा। सो गाइस, वीडियो को शुरू करते हैं। चलिए इसके अनबॉक्सिंग करके शुरू करते हैं ब्लूटूथ स्पीकर की अनबॉक्सिंग। लेट्स चेक इट आउट हाउ द प्रोडक्ट इज। इसकी अनबॉक्सिंग करते हैं गाइस। वीडियो को एंड तक जरूर देखें एंड कमेंट करके जरूर बताइएगा कि ये प्रोडक्ट आप लोगों को कैसा लगा। ओहो, इसके अंदर से एक डेटा केबल देखने को मिल जाता है। देन आपको गिर गया, सॉरी, ये है ऑक्स केबल। ऑक्स केबल भी आपको देखने को मिल जाता है और इसके अंदर एक एग्रीमेंट का पेपर है। शायद एग्रीमेंट कुछ करना चाहते होंगे कंपनी वाले, कुछ नहीं ऐसी। चलिए गाइस, तो ये रहा हमारा फाइनल प्रोडक्ट। दिखने में तो बहुत ही कूल, बहुत ही अमेजिंग लग रहा है। इसकी कलर भी मेटेलिक है एंड इसकी फिनिशिंग भी बहुत अच्छी क्वालिटी की है। बिल्ड क्वालिटी तो बहुत ही जबरदस्त है दोस्तों एंड इसकी साउंड क्वालिटी भी बहुत जबरदस्त है। एंड आपको इसका फीचर्स मैं बता देता हूँ। ये मॉडल नंबर XBS2052FM है। इसमें FM भी चलता है। बैटरी बैकअप इसका 1200 mAh है, जो आपको 6 से 7 आवर तक बैकअप तो दे ही देगा। इनपुट वोल्टेज है DC 5 वोल्ट। आप इसको मोबाइल चार्जर से भी चार्ज कर सकते हैं। एंड देन आउटपुट करंट है 600 mA, जो कि बहुत ही बेहतरीन आउटपुट देगी आपको। एंड आप लोग देख सकते हैं, आप लोगों के सामने है ये गाइस ब्लूटूथ बॉक्स। तो चलिए गाइस, कमेंट करके जरूर बताएं ये वीडियो आप लोगों को कैसा लगा और ये प्रोडक्ट आप लोगों को कैसा लगा। ये आपको मार्केट के अंदर लगभग 1000 के अराउंड मिल जाएगा। एंड अगर आपको परचेस करना है तो मेरे शॉप से भी आप परचेस कर सकते हैं। ये मेरे शॉप पे भी अवेलेबल मिल जाएगा। थैंक यू गाइस। चलिए वीडियो को एंड करते हैं। लाइक, शेयर, कमेंट करना ना भूले। शुभ प्रभात। ठीक है। तो हेलो गाइस, वेलकम बैक टू माय यूट्यूब चैनल सूर्यास आशु में। आज मैं आप लोगों के सामने फिर से लेकर आया हूँ बहुत ही इंटरेस्टिंग